अनेक लोकंकर अभ्यास रही बसी बसी आंगुठी फुटाइबा। सेमाने किछि काम करुथिबे किंबा चापरे थिले आंगुठी फुटाई थांती। किंतु जानती कि आंगुठी फुटाइबा धार्मिक और वैज्ञानिक दृष्टिरू भल नुहे। एभली अभ्यास को घरर वयस्कों ठारू आरंभ करी डाक्तरंक पर्यंत समस्ते बारण करती। तेबे आसंतु जानिबा एहा पछर कारण कोन। धार्मिक विश्वास अनुसार आंगुठी फुटाइले मां लक्ष्मी असंतुष्ट हुअंती। व्यक्तिर आर्थिक स्थिति उपरे पड़िथाय प्रभाव। अनेक कुहंती एही कारणरू कुंडली रे खराब हुए ग्रह मानकर स्थिति, जहार परिणाम अशुभ। एहा द्वारा घर को आसीनता समृद्धि एवं व्यक्ति जीवन रे मध्य सरेनी दुख। जदि आमे वैज्ञानिक दृष्टिकोण को विश्वास करिबा तेबे आंगुठी फुटाइबा समय जो प्रक्रिया घटे ता शरीर पई भल नुहे। यह शरीर जॉइंट फुटाइबारे घटे। एही जॉइंट मध्य रही थाए तरल पदार्थ जहाको कुहा जाए साइनोभियल। आंगुठी फुटाइबा द्वारा निर्गत होता है तरल गैस, जहा द्वारा बल्ब सृष्टि होता है। जेतेबेले आंगुठी फुटाऊ ए बल्ब फाटी शब्द होता है। एपरिकी अनेक समय लक्ष्य करथिबे द्रुत गति चलिबा फल जॉइंट रु मध्य शब्द आस्थाए, कारण यह बबल्स फाटिबार शब्द। यह जॉइंट गुड़ी को एकाठी धरी रहिथिबा टेंस जोगु हुए, जहाकी मांसपेशी गुड़ी को हाड़ सहित जोड़ी रखि थाए। एही तरल पदार्थ हाड़े एक लुब्रिकेंट भाव में काम करे। आंगुठी फुटाइबा फल यह ह्रास पाए। जदि आपण अधिक आंगुठी फुटाती तेबे तरल पदार्थ धीरे धीरे ह्रास पाए। केवल सेतिक रुहे आर्थराइटिस भली रोग रे होई पारंती पीड़ित। जदिओ यार एपर्यंत कौनसी वैज्ञानिक प्रमाण नहीं। आंगुठी फुटाइबा नहीं होईछि अनेक डाक्तरी अध्ययन। एही सब अध्ययन अनुसार आंगुठी फुटाइबा बेले जदि किछि जंत्रणा अनुभव करती तेबे किछि असुविधा नहीं। डोनाल्ड एल उंगोर नामक जड़े गवेषक एने करथिले रिसर्च। प्राय 60 वर्ष धरी निजर गोटे हाथर आंगुठी फुटाउथिले, किंतु अन्य हाथर आंगुठी फुटाउ नथिले। से जानिबाकु चाहिथिले यह करबा द्वारा प्रकृति रे गंठी जंत्रणा हुए कि नुहे, किंतु दीर्घ वर्षर प्रक्रिया परिणाम स्वरूप तांकर उभय हाथ समान थिला। गंठी जंत्रणा भली नथिला कौनसी समस्या। ब्यूरो रिपोर्ट प्रमेय न्यूज़ 7 डिजिटल।